micro su grafía. Lo pongo una más. Ya paro, ya paro. Yo pongo una más. ¿Qué عزتیں بردان چلا ہے انسان تغفل سے ایرابل میں گئے تھے جوان لیکن مجھ کو دیکھ کے رک گئے تھے جلدی نہ کرو شپین والوں بھی شیر آنا باقی ہے میں کنگ خان سرتاج لائیو ڈیلی کاسٹ ناما کے اسٹیڈیم میں کھچا کھچ بڑا اسٹیڈیم جہاں پہ اس وقت فائنل لائیو ڈیلی کاسٹ ہو رہا ہے جہاں پہ شوپیان ورسز اشنوج کے درمیان میچ ہے جہاں پہ کیا نام ہے اس بولر کا صاحب نے پہلے اوور میں دو وکٹ لٹکائے تھے لیکن اس کے بعد یہ نراش کرتے ہوئے کیونکہ عمر نے کیا تابڑی بلے بازی کی تھی پہلے چھکا مارا پھر باؤنڈری ماری کیونکہ میں نے پہلے ہی بولا کہ عمر کا جو اسٹرانگ زون ہے کیونکہ اگر یہ 12 اوور کے بعد کھیلتے ہیں نا تو 270 رن کی اسٹرائک ریٹ رکھتے ہیں اور اگر اس کا ویک زون دیکھیے اگر آپ لیگ سائڈ میں اس کو گیند مارو گے تو یہ زیادہ چھکے مارتا ہے کچھ بات چیت ہو رہی ہے شاید شوپیان والے کچھ بات کر رہے ہیں کہ عمر کو کیسے آؤٹ لیا جائے عمر کہاں گئے سارے کھچا کھچ بھرے بارش نہیں ہوگی کیونکہ میرا جو ساتھ ہے انشاءاللہ اللہ بھی ہمیں ساتھ کرے گا آج بارش نہیں ہوگی کیونکہ میں آیا ہوں بارش نہیں ہوگی اور عمر آپ جلدی کیجیے کوآپریٹ کیجیے ہمارے ساتھ پلیز اٹ از ویل فار یو مائی ڈیئر پلیز کم دا اسٹیڈیم اینڈ ڈو ویری ویل مائی ڈیئر کم آن کیونکہ اگر بارش ہوگی تو اس کا میچ کا مزہ ہی کچھ ہوگا اور اگر یہ دونوں بھی میں اس بات سے واقف تھے کہ ایک فائنل رد ہو گیا ہے تو بدقسمتی سے یہ تو اس چیز کا سمجھتے نہیں ہے بارش نے اس سے پہلے بھی ایک فائنل رد کیا ہے مجھے لگتا ہے اس بار ایسا نہیں ہونا چاہیے اس بار آپ ایسا نہیں کریں گے ویس بیک جو کہ شاید سپن کر رہے ہیں میں اتنا اسے جانتا نہیں ہوں اور بیٹسمین جو کہ عمر رنر ہے میرے ساتھ کھیلے ہیں میڈیم فاسٹ ہے اس بلے باز کو آپ لیگ سائڈ میں گیند ماری شارٹ گیند ماری آؤٹ ہوگا بولر بڑی رنک کے ساتھ چھوٹی گیند کرتے ہوئے ہائی گیند کی یہ لیجیے اسے آپ نہیں روک پائیں گے یہ کرس گیل کا آپ کو شارٹ ملے گا آپ اور کیوں ماریں گے اس کو آپ ملے گا تگڑا چھکا 170 رن کی اسٹرائک رہتا ہے بلے باز اگر 8 اوور کے بعد گیا تو 250 کا اسٹرائک ریٹ ہوگا شارٹ گیند آپ نہیں کر رہے کیا ہوا پچ کی بات کریں گے پچ میں نمی ہے تھوڑی گیند گرپ بھی ہوتی ہے لیکن فاسٹ گیند اگر آپ سلپ رکھو گے آپ ایچ گیند ماریں یہ آؤٹ ہوگا بولر مڈل فیلڈر آتے ہوئے آئے گیند کی بڑی گیند لیکن پھر سے مارتے ہیں ایسا نہیں ہے آپ نے ایک باؤنڈری ماری ہے آپ آرام سے کھیلے آپ اسٹرائک روڈ رکھ کے کھیلے آپ کے پاس عمر ہے جو کہ 270 رن کی اسٹرائک رکھتا ہے ایک اور کمیٹیٹر میرے ساتھ فی الحال میں آؤ گا بولر بڑے رن کے ساتھ آئے گیند کی یہ لیجیے اسے آپ نہیں روک پائیں گے یہ تارا مڈل میں گیند گئی سو سے سواگت کریں گے چھکا کیا چھکا ہمارا بھائی آپ نے لیکن بولر آپ گیند کہاں پہ کر رہے ہیں آپ شارٹ گیند کر رہے ہیں آپ تھوڑا گیند کو پہلے لیجیے گیند کو شارٹ کیجیے بولر کو مجبور کیجیے آپ ایچ کرنے پہ جہاں تک میرا واسطہ ہے I think according to my mind, I want to say that you must do the shot which came in the upcoming overs. بولر کچھ تال میل کی ضرورت ہے شوپین والوں کو میرے ساتھ شوپین کا بھائی ہے جو کہ ان کے کوچ ہے اور میں کلگام والوں کا کوچ ہوں لیکن آئی تھنک یہاں پہ آنےسٹی ہوگی جو اچھا کھیلے گا میں اس کے ساتھ میں یہ نہیں کہوں گا آپ شارٹ گیند کیوں کر رہے ہیں آپ کیوں گیند کو مجبور چھکا مارنے کی کوشش کریں تھوڑا آگے گیند مارے اس کو مجبور کریے واٹ یو سے اباؤٹ یور بولر ہاں کی کیا جو آپ نے بات کی ہے بالکل صحیح بات کی ہے بولر کو چاہے گی آگے گینداری کی کوشش کرے کہ گینداری جتنی تاریخ کی جاتے ہو اس کو اتنی کم کیا شاٹ مارے لاجواب شاٹ جتنی تاریخ اتنی کم اس بیٹسمین کی تو شاندار جو شاٹ مارے ہیں کبھی دور گئی وہ گیند پتا نہیں کتنے دور گئے تو بہت دور گئی ہے جتنی تاریخ ایک بار پھر بولا دوڑنا شروع کیا تیز ہوا تاریخ کے پاس کیا اچھی گئی گیند کی سیدھے وکٹ کیپر کی داستان ہو گئے اسی رنگ کا اضافہ ہے اس گیند پر بھائی جان جو آپ نے بات کی ہے بالکل صحیح بات کی ہے کہ بولر کو چاہے کہ وہ لائن ہونے کے ساتھ گیند باز کرے اور اویس کو بھی چاہے کیوں تک رکھے تک رکھے شاٹ مارے بہت ہی دور مارے میرے ساتھ کنگ خان بہت ہی سیدھے کمیٹیٹر ہے تو بولر آپ نے بولنگ کر بتایا تو میں نے شکریہ کا میرا رئیس ملک ان کے انتظار میں ہوں رئیس ملک میرے ساتھ انہیں کھیلا ہے اب ان کے انتظار میں ہم چلیے بولر کیا بات بھائی جان جے عقل بندی کا سوال ہے بالکل جو گیند ڈالی ہے شروع گیند ڈالی ہے سب سے جو بولر ہے انٹرنیشنل جو بولر ہے مجھے لگ رہا ہے کہ شاید وہ آسٹریلیا کیا ہے اس کا نام مجھے یاد نہیں ہے وہ تو شاید بولر ہے
पुराना बॉलर है वो चला कर इसी तरह जो गेंदबाजी करते बॉलर इसी तरह गेंदबाजी करते और बॉलर एक बार बैट पर कुछ आए शॉट मारे पहला शॉट मारे बॉलर ने दौड़ा शॉट किया तेज हुए अब बैट को क्रॉस किया लेकिन सिक्सों के बाद साफ इसको कहोगे क्योंकि तूफान से आया है फौलाद का शिकारी है जिसका नाम है उमर अत्तारी द वन मैन आर्मी। इस बार आप देखिए कि कितने छक्के मारते हैं। मैंने पहले भी बोला कि अगर ये बल्लेबाज 12 6 ओवर 97 और वो पहले ही दूर गए पावर प्ले को खा दो पावर प्ले खा दो 6 ओवर 57 रन और पावर प्ले का जो मैच था वो एकदम हुआ है। ओ बेटा क्या उमर 12 ओवर तक खेलेगा और अगर मैं आपकी स्ट्रांग जोन इसका करूंगा 12 ओवर के बाद इसका स्ट्रांग जोन 170 से लेकर 270 में बनता है। मान लो पहले पर जाता है क्योंकि जब गेंद को मार दे तो आपको सख्त गेंद लानी पड़ेगी इसीलिए चाहिए उमर को आप पहले आउट दीजिए। मुझे लगता है कि ये पार्टनरशिप आपके लिए मान लो जिस तरह रीढ़ की हड्डी है इनके लिए आपके लिए खतरनाक पार्टनरशिप बन गई है क्योंकि आपने पहले ओवर में 2 विकेट लिए मैच आपके पक्ष में था अभी आपके पास 6 ओवर में 97 रन हुए इसका मतलब मैच आपके हाथ से जा रहा है। चांसेस की कोशिश कीजिए 12 ओवर से पहले उमर को आउट कीजिए क्योंकि उमर ऐसे बल्लेबाज है जो कि लीग्स खेल चुका है और लीग्स वाला बल्लेबाज बाउंड्री नहीं होता है यार ये मारता है तो सीधे सड़क पे गेंद को मार रही है छोटा बल्लेबाज है लेकिन तगड़े छक्के मारता है 270 की जिसकी स्ट्राइक रेट हो वो मान लिया आप जहां से भी कम नहीं है। अब क्या ये स्पिनर इसको आउट करेगा देखने वाली बात होगी लेकिन अगर मैं इसका वीक जोन कहूंगा वीक जोन में इसकी बात करूंगा तो अगर आप इसको ऑफ साइड पे शॉर्ट गेंद डालने की स्लिप पे कैच देता है लेकिन लेफ्ट साइड में मारता है 6-6 लेकिन क्या स्पिनर करेगा इसका वाट क्या इसको ये लगाएगा 6-6 तारामंडल से गेंद के बाहर बॉलर अपने अंपायर को कहते हुए सुन रहा है गेंद की बढ़िया गेंद की उम्र नहीं हुई जहां पे शॉट मारते लेफ्ट साइड में गेंद को मारा एक रन मिलेगा क्या स्पिनर इसको आउट करेगा व्हाट यू से आई तो स्पिनर कॉल दिस व्हाट यू से बिल्कुल के खान आपने जो बात की सुपर आउट करेगा बिल्कुल सुपर को चाहिए कि आगे के डाली की कोशिश करें उनका जो स्ट्रॉक जो आपने बात की है उनका जो स्ट्रॉक जो है बिल्कुल लेग साइड 70 जो बॉलर है आप आए हैं नए बॉलर उनसे गुजारिश है कि वो आगे गेंद डाली की कोशिश करके खुले स्पॉट पर आप गेंद डाली की कोशिश करें। बॉलर सुपर दो टे आए अंपायर को क्रॉस किया गया अंपायर का इशारा इस बात वहां पे अंपायर सीधे अंपायर है तो तब तक दोनों बैट्समैन मैंने एक रन पूरा किया इस एक रन के साथ शिकोजा पहुंचा उन सेटर तीन खिलाड़ी आउट। अब तो मैदान में बात कर रहा हूं तो रिस मलिका तो रिस मलिका आना बाकी उनका जो बॉलिंग बहुत ही बढ़िया बॉलिंग करता है एक बार फिर बॉलर और इस गेंद को खेल दिया है तो खुद वहां पर कीपर ने खुद गेंद उठाए तो किसी रन का इजाफा नहीं है तो बॉलर को चाहे कि उन्हें दोनों साथ गेंदबाजी करे और बैट्समैन को चाहे कि वो ताड़ा मार लगाए शॉट छोरे छोरे मारे आपने जो शॉट लगाए हैं लाजवा शॉट उमर और उसके साथ साथ जो नेक्स्ट बैट्समैन है एक बार फिर और इस गेंद को खेल के शॉट करने की जारी वहां पर इस पर बाजू है और आउट है ले ले गलती किसकी है मेरे साथ की खान गलती किसकी है। शुक्रिया आपका फिर से वापस मुझे देने के लिए तो जो मैंने वीक जोन अपने कलका वालों की बोली थी मैंने बोला कि तालमेल का हमारे साथ डाल क्योंकि जब आप रन लेते हम इतने डूबते कि मैंने बोला मैंने सेंचुरी की तो उस वजह से आप विकेट गवा देते। ये देखिए आपने अपने प्लेयर को कहीं नहीं देखा आपने रन लेने की कोशिश की अरे यार इतने रन कहां बनाए थे आपने अपना विकेट गवा दिया था लेकिन मिलाकर शुभेर वालों ने अपनी हिम्मत नहीं छोड़ दी आपने रनआउट ले लिया। अब शुभेर वालों को चाहिए कि वो कसे स्लिप लगाए कोशिश करें कि वो ओवर को आउट ले ले और मुझे एक बात समझ नहीं आ रही जब आपके पास जेल सीजन है नदीम सबसे महत्वपूर्ण बल्लेबाज जो कि 7 ओवर के बाद ज्यादातर मंजे हुए बल्लेबाज है सीधे गेंद को मारते हैं और जहां तक इसके वीक जोन की बात करेंगे स्लिप में ज्यादातर एज देते हैं लेकिन ऑफ साइड में गेंद को मारते हैं तारामंडल से बाहर और नदीम क्या आज कुछ नया कर पाएंगे कुछ मेरे लिए या कुछ अपनी टीम के लिए। और जहां तक मुझे बात है कि मुझे एक कंफ्यूजन है आपके पास डेल सीजन है आप उसको पहला ओवर देते पहला तो नहीं दूसरा देते लेकिन फिलहाल इस बॉल के साथ आए गेंद की गेंद एक बार फिर से उमर इस शायद को रन आउट करने चाहिए। रईस अहमद मलिक जो कि लीग्स खेल चुके हैं फिर आपका
आप पाओगे उसे, आपके पास अभी पार्टनरशिप तोड़ी थी, आपने पार्टनरशिप नहीं तोड़ी, आपने रन आउट किया तो आप कर पाओगे। जिस तरह उमर इन्होंने वन डाउन डाला उमर ने और उसने अपना खूब बल्लेबाजी किया, बोलर इस वक्त हम फिर से वापस आते हुए गेंद की बढ़िया गेंद ऑफ साइड गेंद को खेला और ये तो नहीं रुकेगी आपको। चार रन क्या राइस बिल्कुल आना है या उसको 20 ओवर के बाद आना? हाँ भाई जी ये बात बताओ यार, कब शुक्र मैंने जो मेरी वो भाषा वो सुन पा रहे हैं मुझे लग रही है, कब सुनेगा रिश्ते कब आएगा मुझे लग रहा है इस बार आएगा, आएगा ये वक्त बताएगा आएगा कि नहीं। शॉट मारा हुआ इसने शानदार शॉट गेंद ये बॉल से बाहर चार रन के लिए, तो इन चार रन के साथ शिखर तक पहुंचे यहाँ पे अश्मज कुलगा का 63। शुक्रिया अशोक अजदास को रन तीन विकेट के नुकसान पर अब आ चुके हैं नदीम खेलने के लिए। नदीम बहुत ही अच्छा उल्टा बैट्समैन है कुलगाम अश्मज की जान से, उनके कद पर काफी अच्छी जिम्मेदारी होगी, अब इनको विकेट पे स्टे करने होंगे। यहाँ से अब तीन विकेट आउट हो चुके हैं, अब नए बॉलर आ चुके हैं बॉलिंग मोर्चे पर, इसका नाम भी मालूम नहीं, बॉलर्स नाम रवीश मलिक ये आपका फ्रेंड है रवीश मलिक, आज के 10-20 का रन करना था, बहुत ही अच्छा बोल रहा है, आप ब्रेक है यहाँ मीडियम फास्ट बोलर है सामने करेंगे आप नदीम, काफी मजे हुए बैट्समैन नदीम, नदीम का शुमार बहुत ही अच्छे बैट्समैन में किया जाता है। नदीम इस ओवर में सामने करेंगे आप रवीश मलिक का, रवीश मलिक के हाथ में गेंद अब जीता और बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जो यहाँ से तमाशा देर से उनको ये जानना चाहिए क्योंकि टॉस स्मृति ने जीता पहले बल्लेबाजी करने का उन्होंने फैसला किया। अब तक 7 ओवर 1 गेंद हो चुका, 64 रन 3 विकेट के नुकसान पर इस ओवर में रवीश मलिक साथ करेंगे। अब उमर कामयाब होगा मलिक इस ओवर में, तीसरी मरतबा सामना करेंगे बैट्समैन ओवेस इस ओवर में, अब तक 1/4 1 रन आ चुका है, स्कोर 64। दूसरी मरतबा मलिक सामना करेंगे बैट्समैन, यहाँ पर विकेट कीपर को कुछ दस्तानों में कुछ बात पा चुकी है, विकेट कीपर इसके अलावा सिर्फ नहीं है थर्ड मैन है शॉट पॉइंट कवर पॉइंट ही काफी डीप लॉन्ग ऑफ लॉन्ग लेग एंड शॉट विकेट से गया, दो टच तेज है अंपायर को ब्लास्ट किया गया, और कुछ गया नहीं, बहुत खेला क्या खेला उनका खेला अच्छा खेला गया, पॉइंट बोर्ड से बाहर चली गया और 64/7 68 4 3 विकेट के नुकसान पर किंग खान। बाल लंबे है खचाखच मैदान है और जिसका नाम है रईस मलिक, क्या बॉलिंग कर रहा है भाई, थोड़ा आगे गेंद मारी है शॉर्ट गेंद मारी है, आप इसको सिर्फ लीजिए आपको विकेट मिल जाएगा, स्कोर पहुंचाया होना था रईस मलिक जो कि लीग्स खेल रहे हैं, एक्सपीरियंस लगाई आप रिस्क को छोड़िए, आप रिस्क को छोड़िए आपकी पेस बढ़ जाएगी, पेस बढ़ने के बाद गेंद अंदर आएगी और बोल्ड आपको मिलेगा, लेकिन आगे जो बल्लेबाज है वो भी लीग्स का बाहर है उमर, जिसका सिट्रांस जोन है कि 12 ओवर के बाद अगर ये खेलेगा तो 270 रन की स्ट्राइक लेगा, फिलहाल मलिक आए गेंद की बढ़िया गेंद, क्या गेंद मारी आपने इससे मैं सहमत हूं, बढ़िया गेंद शॉट गेंद की आपने ऑफ साइड को, अब एक जोन इस रही इसका उमर का, सॉरी बालों का था इसका तो 90 डिग्री सब कुछ है, बॉलिंग में भी 90 है बॉल में भी 90 है हर कोई चीज रही इसका 90 है, तो पहला अभी तक बॉलिंग में भी 90 है।